हेलो दोस्तों, इलेक्ट्रिकल बीस्ट में फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आपको 3 ब्लेड फराटा फैन के न चलने के कारण बताऊंगा कि सप्लाई में देने के बाद से चल नहीं रही है। जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूं, टेस्टिंग सीरीज लैम्प ग्लो कर रही है लेकिन ये चल नहीं रही है। डायरेक्ट में भी लगाने पर और स्विच ऑन करने पर ये चल नहीं रही है। इसमें से आवाज़ आ रही है, आपको सुनाई दे रहा होगा, और हाथ से घुमाने पर भी ऐसे नहीं चल रही है। तो देखिए दोस्तों, ये किन किन कारणों से होता है सारी बातें मैं बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। और अगर मेरे चैनल में आप नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरा कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, ये 3 ब्लेड फराटा फैन है। आइए इसके कारण मैं बता रहा हूँ कि किन किन कारणों से ऐसा होता है कि बल्ब भी ग्लो हो रहा है लेकिन चल नहीं रही है। तो दोस्तों, सबसे पहली कारण इसका ये है कि कैपेसिटर खराब हो जाते हैं, फिर भी ऐसा होता है। और दूसरी कारण ये है दोस्तों, इसका बेयरिंग सीट, बेयरिंग शाफ्ट और बेयरिंग खराब होने के कारण भी इस प्रकार की फॉल्ट हो जाती है। और तीसरी कारण यह है दोस्तों कि रनिंग और स्टार्टिंग बाइंडिंग में से कोई भी एक बाइंडिंग ब्रेक कर जाती है तो ऐसा होता है। तो आइए देखते हैं इन सारे फॉल्टों में से कौन सी फॉल्ट है। इसके लिए फैन को ओपन करना पड़ेगा। सबसे पहले ब्लेड खोल लेते हैं। तो दोस्तों, मैंने इसको ओपन कर दिया है। इसका कवर भी पीछे वाली खोल दी है और सारे कनेक्शन आपको दिख रहे हैं। ये रेड वाली कॉमन है और ये दोनों ब्लू वाली रनिंग और स्टार्टिंग है। तो आइए सबसे पहले यहाँ भी सप्लाई देकर चेक कर लेते हैं कि क्या पोजीशन है इसका। टेस्टिंग सीरियल से मैं सप्लाई दे रहा हूँ दोस्तों। ये कॉमन है, बिल्कुल नहीं चल रही है। ये इसकी बॉडी अर्थ नहीं है। तो आइए दोस्तों, इसको अलग अलग करते हैं। सबसे पहले इसका कैपेसिटर चेक करता हूँ कि क्या पोजीशन है कैपेसिटर का। कोई भी कैपेसिटर चेक करने से पहले दोस्तों दोनों कैपेसिटर का वायर शॉर्ट कर लेना चाहिए, डिस्चार्ज जरूर कर लेना चाहिए। सबसे पहले इसका कैपेसिटर चेक करते हैं कि इस कैपेसिटर की प्रॉब्लम तो नहीं है। बल्ब ग्लो हो रही है, इसका मतलब कैपेसिटर बिल्कुल ठीक है। स्पार्किंग भी तेज है। इसमें दोस्तों 4 mmD का कैपेसिटर लगा हुआ है। अब आइए रनिंग और स्टार्टिंग बाइंडिंग चेक कर लेते हैं कॉमन बाइंडिंग के साथ। दोस्तों, इसकी एक बाइंडिंग ब्रेक बता रही है, बाइंडिंग ठीक बता रही है। ये रनिंग बाइंडिंग ब्रेक बता रही है दोस्तों, ये रनिंग बाइंडिंग। तो आइए इस पंखे को ओपन कर लेते हैं और ये इसका जो लीड है जो धागे से बांधी हुई है इसको खोल लेते हैं, फिर समझ में आएगा कि प्रॉब्लम इसमें क्या है। तो दोस्तों, इसकी रोटर ये निकल चुकी है। अब ये कॉयल आपके सामने है। अब इसका धागा हम खोल लेते हैं। दोस्तों, इसका धागा हटाने के बाद से एक फॉल्ट मुझे नज़र आई है। ये जो वायर है, लीड बता नहीं रही थी, इसका वायर ये है। देखिए यहाँ से टूटी हुई है, आपको दिखाई दे रही होगी। ये लीड वायर यहीं से टूट गई है और ये दोनों अभी ठीक है। तो आइए इस दोनों पे टेस्टिंग सीरीज लैंप से चेक करते हैं कॉमन के साथ ये, और इसको चेक करते हैं कि बता रहा है कि नहीं। ये बिल्कुल ठीक बता रहा है दोस्तों ये। और इसके साथ ये बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों, इसकी फॉल्ट पकड़ में आ गई है। ये वाली जो लीड थी रनिंग बाइंडिंग वाली, ये यहीं से टूट चुकी है। ये आपको दिखाई दे रहा होगा, इस स्लिप के अंदर से यहीं से जल के टूट चुकी है। अब इसमें करना यह है कि यहीं से नया लीड निकाल देंगे, ये बिल्कुल पंखा चलने लगेगी। इस लीड को इस लीड से ज्वाइंट कर देने के बाद से पंखा तो चलेगी, लेकिन पता नहीं कितने दिन तक चलेगी, इसकी लाइफ रहेगी कि नहीं रहेगी, क्योंकि ये पंखा पूरी तरह से ओवर हीट हो चुकी है। आपको ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रही है, सारे कॉयल इसके ओवर हीट दिखाई दे रहे हैं। तो इस पोजीशन में अगर बेहतर वही रहेगा कि इस बाइंडिंग को नया बाइंडिंग कर दिया जाए तो पंखा की लाइफ बन जाएगी। लेकिन दोस्तों, मैं इसी से इसको जोड़कर चलाकर फिलहाल मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। अब देखा जाए कितने दिन तक ये चलेगी। अगर आपके साथ भी ऐसा कभी हो, इस टाइप का वायर अगर जड़ से टूट जाता है, तो जिस तरह मैं इसको जोड़ने जा रहा हूँ उस तरीके से आप जोड़ सकते हैं। लेकिन इस तरह से हीटिंग अगर कॉयल हो गई होगी तो आपसे भी मैं राय दे रहा हूँ कि अपने पंखे को आप रिबाइंडिंग जरूर करा लीजिएगा, क्योंकि ऐसे रिपेयर करने से पंखे की लाइफ बहुत कम दिन के लिए होती है। तो आइए इसे रिपेयर करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ से मैं इस तार को ज्वाइन कर लिया हूँ और बिल्कुल सही तरीके से इसको ट्विस्ट भी कर दिया हूँ और इसमें मैं स्लिप पहना दे रहा हूँ। ये स्लिप पहना दिया हूँ। दोस्तों, एक बार और इसको टेस्ट कर लेते हैं ये ज्वाइंट सही हुई है कि नहीं। तो कॉमन के साथ ब्लू वाला बिल्कुल ठीक है, कॉमन के साथ ये ब्लू वाला बिल्कुल ठीक है, और बॉडी भी नहीं है, बिल्कुल ठीक है ये। अब इसको यहाँ पे धागे से बांध कर और इसको फिट करके फिर चलाते हैं। हाँ, वो कहे लगे तारा से बड़ा बड़ा तार लगे।
दोस्तों मैंने इसको फिट कर लिया है पूरा बॉडी के साथ, कैपेसिटर भी लगा लिया है यहाँ पे। अब आइए कनेक्शन कर लेते हैं। ये लाल वाली कॉमन है और ये दोनों रनिंग स्टार्टिंग है, तो कैपेसिटर का वायर दोनों रनिंग स्टार्टिंग में जाएगी। अब आइए इसे सप्लाई देते हैं, सीरीज सप्लाई देते हैं, देखते हैं कि ये चलती है कि नहीं। सीरीज टेस्टिंग लैंप से मैं दे रहा हूँ इसको। बिल्कुल ठीक है दोस्तों, इसको डायरेक्ट सप्लाई में दे रहा हूँ। देखिए बिल्कुल ठीक हो गई दोस्तों। कॉमन के साथ मैं रनिंग में सप्लाई दे रहा हूँ तो ये उल्टा चल रही है, और स्टार्टिंग में दे रहा हूँ तो ये सीधा चल रही है। इसका मतलब हुआ कि अंदर से जो कॉमन निकाली गई है वो गलत तरीके से निकाल दी गई है। स्टार्टिंग में सप्लाई देने पे सीधा चल रही है। हालांकि इसी तरह ये पंखा शुरू से चली होगी, स्पीड होगी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रनिंग अंदर वाली बाइंडिंग ही होती है, जो नीचे बैठाई जाती है पहले वही रनिंग बाइंडिंग होती है। तो आइए इसको सेट करके ब्लेड लगा कर दिखाते हैं कि ब्लेड हवा दे रही है, तेज चल रही है कि नहीं। दोस्तों मैंने इसको बिल्कुल फिट कर दिया है बॉडी के साथ, ब्लेड वगैरह भी लगा दिया है। अब आइए इसे सप्लाई देते हैं और चेक करते हैं। डायरेक्ट सप्लाई मैं दे रहा हूँ उसको चेक करने के लिए। ये देखिए दोस्तों बिल्कुल ठीक चल रही है पंखा। इसकी स्पीड थोड़ी सी कम लग रही है मुझे, इसका कारण यह है कि थोड़ा सा वोल्टेज प्रॉब्लम भी है यहाँ पे, और इसकी बाइंडिंग थोड़ा सा ओवर हीट हो गई है, इस कारण भी इसका स्पीड थोड़ी कम है। दोस्तों अगर ये आपके पंखे में ये फॉल्ट होगी, अपने ही घर अपने हाथ से आप इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं जिस तरीके से मैंने ठीक किया है। और बेहतर यही रहेगा दोस्तों, इस प्रकार से अगर ओवर हीट आप पंखा हो जाए तो इसे आप नया बाइंडिंग करवा लें तो और बेहतर रहेगा, इसकी लाइफ बढ़ जाएगी। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। और रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल में आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो रोज लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा।